हेलो दोस्तों, आज मैं बताऊंगा डव पक्षी के बारे में कुछ जानकारियाँ। डव एक ऐसा पक्षी है जो सितंबर और दिसंबर के बीच अपने अंडे देता है। डव का घर में आना मतलब सुख संपत्ति का घर में आना। डव एक ऐसा पक्षी है जो अपने घोंसले पेड़ पर बनाती है। डव के अंडे में से 10 से 15 दिन तक बच्चे बाहर आ जाते हैं। तो दोस्तों, आज सिर्फ इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब एंड कमेंट करना ना भूलें। धन्यवाद।